नमस्ते, वेलकम टू माय चैनल लक्ष्मी ब्यूटी एंड हेल्थ टिप्स। और आज हम बात करेंगे, क्या आपके बच्चे को अक्सर बुखार रहता है, अक्सर खांसी जुकाम हो जाता है और आप इस बात से परेशान है कि खासकर जब आपका बच्चा न्यूबॉर्न बेबी है, 1 साल या 2 साल के बच्चों को अगर खांसी जुकाम हो जाता है और अक्सर बलगम निकलता रहता है, नाक बहती रहती है, तो उनके पेरेंट्स परेशान हो जाते हैं कि ऐसे में उनके लिए क्या दवाई लें, क्या दवाई हम सजेस्ट करें, डॉक्टर से क्या लाएं कि उसका बच्चा ठीक हो जाए। तो चलिए इसी बात पे मैं आपके लिए लेके आई हूँ बच्चों की एक बहुत ही अच्छी दवाई, अच्छी मेडिसिन, जिससे खाकर और जिसे पीकर आपका बच्चा तंदुरुस्त हो जाएगा, बिल्कुल ठीक हो जाएगा, उसका सर्दी खांसी जुकाम छूमंतर। तो चलिए वो चीज़ क्या है। सबसे पहले नंबर 1, लीवोसिट्राजिन। अब आप सोचेंगे लीवोसिट्राजिन क्या है? जी हाँ, ये वो दवाई है जिससे आपके बच्चे को अगर कोई एलर्जी है, कोई कोल्ड हो गया है, जुकाम हो गया, कोल्ड हो गया है, उसकी नाक बह रही है, उसको हल्का बुखार भी है, तो आप उसे क्या दे सकते हैं? लीवोसिट्राजिन। यानी अगर उसे कोल्ड है, किसी तरह की एलर्जी है, कोई कीड़ा काट गया है या कोई उसे दवाई रिएक्शन कर गई, आपने डॉक्टर से लेके कोई दवाई दी और उससे सूट नहीं की, वो रिएक्शन कर गई है, तो होगा क्या? उसके चेहरे पे लाल लाल निशान हो जाएंगे, हाथ पैरों में लाल लाल निशान हो जाएंगे, उल्टी आना स्टार्ट हो सकती है। तो इसका मतलब उसे कोई दवाई रिएक्शन कर गई है, कोई कीड़ा काट जाता है तो उसके हाथ पे कहीं कहीं रेडनेस हो जाती है, उस जगह स्वेलिंग भी हो जाती है। तो ऐसे केस में आपको क्या करना चाहिए? आपको बच्चे को लीवोसिट्राजिन देनी चाहिए। सिट्राजिन किसी भी तरह की एलर्जी हो, चाहे वो दवाई की एलर्जी हो या नाक उसकी बह रही हो, उससे जुकाम हो गया, उसको हल्का बुखार है फीवर जिसे इंग्लिश में कहते हैं, हल्का बुखार हरारत के कारण, खांसी जुकाम लग जाने के कारण, तो आप उसे क्या दे सकते हैं? लीवोसिट्राजिन। और अगर उसका कोल्ड ज़्यादा है, मतलब उससे सांस लेने में भी तकलीफ हो रही है, नाक खुल रही नहीं है, उसके गले में बलगम भी जल रहा है, तो साथ में मॉन्टिलुकास भी है, यानी कॉम्बिनेशन में इसमें 2 सॉल्ट है, लीवोसिट्राजिन एंड मॉन्टिलुकास। लीवोसिट्राजिन तो बड़े लोगों को भी दी जाती है किसी भी तरह की एलर्जी, खांसी जुकाम के लिए, और कोई दवाई रिएक्शन कर जाए तो भी, वो कीड़ा काट जाए। इसके अलावा इसके साथ में एक एंटीबायोटिक देनी होती है फ्रेंड्स, और वो एंटीबायोटिक इसलिए दी जाती है ताकि अगर बच्चे का इन्फेक्शन, जल्दी से बुखार खांसी जुकाम ठीक नहीं हो रहा है सिट्राजिन या मॉन्टिलुकास देने के बावजूद, तो आप क्या कर सकते हैं? साथ में एंटीबायोटिक, क्योंकि एंटीबायोटिक इन्फेक्शन को खत्म करता है। इन्फेक्शन जो उसके गले में जो इन्फेक्शन हो गया है उसे खत्म करने का, खासकर बैक्टीरियल इन्फेक्शन, जो बैक्टीरिया उसके गले में जम गए हैं, उसे खा रहे हैं अंदर से और बार बार उसके नाक के अंदर बलगम बना रहे हैं, गले के अंदर बलगम बन रहा है, तो क्या देना चाहिए आपको? एमोक्सिसिलिन पोटेशियम क्लार्बोनेट, यानी ये एक तरह का ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है। ये एंटीबायोटिक बैक्टीरिया को दूर करता है, बैक्टीरिया की ग्रोथ को खत्म करता है, उसे बार बार डिवाइड नहीं होने देता, उसकी ग्रोथ नहीं होने देता, जैसे ताकि ज़्यादा बैक्टीरिया नहीं बनेंगे, बैक्टीरिया को जड़ से मिटा देगा। तो ये एंटीबायोटिक कई तरह से, जैसे बच्चे को निमोनिया हो गया है, या बच्चे को अस्थमा है, या बच्चे को सीने में बलगम जम गया है ना, इन्फेक्शन के कारण, बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण सीने में बलगम जम गया है, जिसे हम इंग्लिश में ब्रोंकाइटिस कहते हैं, नलियाँ बंद हो गई हैं उसमें, वो या गले की नली बंद हो गई है, उसमें टॉन्सिल्स हो गए, गले में वो जम गया है, क्या कहते हैं, घी टाइप सा वो नाक जम गई है, तो इसलिए भी आप उसे एंटीबायोटिक दे सकते हैं फ्रेंड्स। इससे उसका गला और उसके गले का इन्फेक्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो ये दोनों आपको कंबाइन में, अगर आप डॉक्टर के पास जाओगे तो डॉक्टर आपको लीवोसिट्राजिन विद मॉन्टिलुकास एंड साथ में पोटेशियम एमोक्सिसिलिन पोटेशियम क्लार्बोनेट, ये दोनों देगा। अब ये क्या है? ये सॉल्यूशन फॉर्म में आता है। ये छोटे बेबीज को, कितने महीने के बेबीज को दे सकते हैं आप? छोटे बेबीज को भी दे सकते हैं, अप टू 6 मंथ 1 ml बनाना है। और बनाना क्या है? ये एक सॉल्यूशन पाउडर फॉर्म में है, यहाँ तक पाउडर होता है और यहीं तक एक मार्किंग दे रखी होती है, एक लाइन दे रखी होती है, उसमें क्या करना होता है? पानी मिक्स कर देना होता है और यहाँ तक हिला के ऐसे एक सस्पेंशन बन जाता है, एक सॉल्यूशन बन जाता है, वो तैयार कर लेना होता है इस पोटेशियम क्लार्बोनेट में। ये पाउडर फॉर्म में होता है, ड्राई पाउडर, इस पे लिखा भी है ड्राई सिरप, लिखा है ना फ्रेंड्स, ड्राई सिरप, यानी ये ड्राई पाउडर की फॉर्म में। इसके अलावा आपको ये जो सिट्राजिन देंगे, ये भी बच्चे को 1 ml देंगे। अगर 1 साल तक का बच्चा है तो सिर्फ 1 ml, और ज़्यादा बड़ा बच्चा है तो उसे 2 ml भी आप दे सकते हैं। 1 साल से ऊपर के बच्चे को आप 2 ml दे सकते हैं। और इसके साथ अगर उसे बुखार है, हल्का बुखार है, तो सिट्राजिन से ही ठीक हो जाएगा, जिसे हम हे फीवर, जैसे कई बार छींके आने के कारण भी शरीर में हरारत हो जाती है, हल्का बुखार हो जाता है,
सर्दी खांसी जुकाम, हल्की सर्दी खांसी जुकाम है तो लीवोसिट्राजिन एंड एमॉक्सिसिलिन, ये 2 ही काफ़ी हैं। लेकिन थोड़ा ज़्यादा बुखार है तो साथ में आप बच्चे को क्रोसिन दे सकते हैं। अगर 6 महीने से ऊपर का बच्चा है, यानी 10 महीने का बच्चा है, साल भर का बच्चा है, तो उसे 4 ml क्रोसिन ड्रॉप्स के थ्रू, एक ड्रॉप आती है, ड्रॉप उसमें डाल सकते हो, उसमें 1 ml तक मार्किंग दे रखी होती है, ऐसे 4 बार 1-1 ml लेने और उसे दे देना है, ठीक है। तो अगर 10 महीने या साल से ऊपर का बच्चा है तो उसे 5-6 ml क्रोसिन की दे। अगर ज़्यादा बुखार है, बुखार में वो तप रहा है ना, बार बार बुखार नहीं टूट रहा, तो उसे 5-6 ml क्रोसिन की दे दे, तो उससे उसका बुखार ठीक हो जाएगा और साथ में इन्फेक्शन जो खांसी जुकाम हो गया वो भी ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर बुखार ज़्यादा नहीं है, नॉर्मल खांसी जुकाम है, तो आप सिर्फ सिट्राजिन दे। थोड़ा ज़्यादा खांसी जुकाम, इन्फेक्शन ज़्यादा बढ़ गया है तो साथ में क्रोसिन, लीवोसिट्राजिन एंड ये एमॉक्सिसिलिन सिरप, ठीक है फ्रेंड्स। तो अगर आज का मेरा वीडियो आपको अच्छा